लेकिन जब सेलर्स इन ह्यूज शिप्स को लेकर वॉर फील्ड्स में निकलते हैं तो सूरत हाल कैसी हो सकती है। आइए आज आपको लेकर चलते हैं उस सनसनीखेज तजर्बे की तरफ जहां सेलर्स तेजी से अपनी वॉर पोजीशंस पर पहुंचते हैं। फ्लाइट डेक से न्यूमरस एयरक्राफ्ट्स फिजा में लॉन्च कर दिए जाते हैं और शिप पर मौजूद कॉम्प्लेक्स वेपन सिस्टम्स दुश्मन को निशाना बनाते हैं। खबरदार, हालात काफी शदीद हो सकते हैं, तो तैयार रहिए। ग्लोबल एक्सिस की वीडियो में एक बार फिर से खुश आमदीद।